मसला क्या है कि दैट आपकी ट्रोलिंग अभी मतलब अक्रॉस द नेशन भी आपकी हो रही है. अगर आप किसी सरकार के बारे में कुछ बोल रहे हो, मतलब आपने पूरे पूरे कल्चर को गाली दी, पूरे लोगों को गाली दी, आई डोंट थिंक दैट्स फेयर. कैसा लग रहा है पाकिस्तान में फिल्म बैन हो गई, तुम्हारी अब प्लैक कार्ड लेके खड़े नहीं हो, ऑल दैट काइंड ऑफ रबिश. सो इट्स टायरिंग, यू नो, इवन दो वी ट्राई टू बी पेशेंट, कि यू फ्रस्ट्रेट हो जाते हो ना आपकी नॉनसेंस लॉजिक पढ़ पढ़ के. कुछ लोगों को ना सारी उनकी जिंदगी की खुशी और सारा सेल्फ वर्थ जो है वो पाकिस्तान के प्रॉब्लम से ही आता है. पाकिस्तान के प्रॉब्लम से आता है कि पाकिस्तान में प्रॉब्लम हो गया तो ये हमारी दिवाली हो गई. इट्स सो स्टूपिड. हाय, दिस इज स्वरा भास्कर एंड यू आर वाचिंग मी ऑन बॉलीवुड हंगामा. सी, आई जेन्युइनली बिलीव इन द फैक्ट दैट वंस ऑल दिस मैडनेस सेटल्स डाउन एंड people who believe in democracy and basically sanity and rationality, yeah. I think you'll find a lot of respect. Maybe it will take some time, but people will acknowledge what you're doing, because I think you're just fighting for reason. But lekin ye masla kya hai ki that aapki trolling abhi matlab across the nation bhi aapki ho rahi hai, perspective ki jo main baat kar raha tha, international. So you know, so I read the tweet of I saw the tweet of Urwa. And I know her sister very well. I've not interacted with Urwa, but you know the entire video that she has posted. So the fact is that I spoke to Anil Sharma, director of Ghadar. Ajha. And so he said that I Paris gaya aur wahan par main kisi ek shop mein gaya, wahan pe kisi Pakistani ki shop thi, and they just got us refreshments and they refused to take money from us for all the things that we were buying. So the fact is कि जो hospitality के पाकिस्तानियों के जो किस्से हैं वो I think दुनिया भर में मशहूर हैं. Of course. I personally experienced that. You experienced that. You spoke about that of as course. well. But the fact is कि that if the intelligence agency is and the defense forces are paramount and they are the ones who are calling the shots, and that has been happening for the longest period of time, where the entire element of democracy is fragile, the fact is कि that it is a cause of concern. So you, those are two different things. Yeah. And your favorite word is perspective. So people are not able to understand the perspective, which is unfortunate. I mean, yeah. You still believe, I'm sure, that the hospitality is something which is wonderful. Of course, I mean, without that goes without saying. Yeah. I think that. And there are people who are fighting for over there as well. Yeah, of course. I mean, I think ki dono taraf pe log hain jo jinhe, you know, peace mein vishwas hai, friendship mein vishwas hai, who have consistently said that. Whatever our government's key problems, the people-to-people contact should remain. Should happen. Yeah. Should happen. It should remain. And ultimately, I mean, you know, we can deny it as much as we want. We are the same people. Mm. What is 70 years in, like, a 2,000, 5,000-year history of a civilization? Right. I mean, our language is similar, especially in the north. Our clothes are similar. Our folklore is similar. Food is similar. Culture is similar. Music, humor is similar. Yeah. गालियाँ similar हैं. गालियाँ similar. मुझे पता चल रहा है. But I think that हमें government के और लोगों के बीच में ना थोड़ा difference maintain करना चाहिए किसी भी देश में. जी. If we equate the government to the people, then बाकी सब छोड़ो. इंडिया में लोग एक दूसरे के दोस्त नहीं हो पाएंगे. क्योंकि इंडिया में ही काफी सारे हमें internal लोगों को मसले हैं सरकार से. यू नो, नॉर्थ ईस्ट का अपना मसला है, कश्मीर का अपना मसला है, साउथ में हो चुका है. राइट, वी हैव बीन थ्रू इन द साउथ आल्सो इन द 60s ओवर श्रीलंका. सो आई थिंक दैट द आइडिया कि एंड कि अगर आप किसी सरकार के बारे में कुछ बोल रहे हो, मतलब आपने पूरे पूरे कल्चर को गाली दी, पूरे लोगों को गाली दी, आई डोंट थिंक दैट्स फेयर. बिकॉज यू नो, आई एम द पर्सन हु हैज आर्ग्यूड अ लॉट टू से कि जब लोग कहते हैं ना कि पाकिस्तानी आर्टिस्ट यहाँ क्यों काम करते हैं, या जब उरी अटैक हुए थे तो पीपल सेड कि द पाकिस्तानी आर्टिस्ट हैव नॉट क्रिटिसाइज्ड द टेरर अटैक, व्हाई आर दे नॉट क्रिटिसाइजिंग, वापस भेजो इन्हें. या जो एदिल है मुश्किल के बाद जो पूरा एक वो हुआ था कि हम बैन कर देंगे पाकिस्तानी आर्टिस्ट को या उनकी फिल्में नहीं दिखाएंगे. I am the person who has always maintained, and a lot of us have, absolutely, ki you have to differentiate between people and artists and their government. You can't hold artists responsible for the actions of their government. Right. You know? So I'm just like, wo time pe aapko distinction theek lagta hai. Abhi jab maine government ke baare mein kuch bola, to now you are taking it as a slur on the entire people of Pakistan. Exactly. So I still stand by my statement, and I know that internet pe wo clip bana diya hai ki मेरा मजाक रात वाला क्लिप और ये वाला क्लिप है, एंड पीपल आर थिंकिंग इट्स वीरे दी वेडिंग के कॉन्टेक्स्ट में मैंने ऐसा बोला. दैट्स नॉट एंटायरली ट्रू. आई मीन, आई विल से दो कि इट वाज एन इनएडवर्टेंट थिंग आई सेड. आई वाज नॉट एड्रेसिंग द पाकिस्तानी पीपल. जब पाकिस्तान में फिल्म बैन हुई थी तो मुझे मेरे जो
नफरती भक्त है मेरे जो बिल्कुल इतनी डिवोशन के साथ नफरत करते हैं मेरे साथ right. तो उन्होंने मेरे को बहुत गंदा ट्रोल करना शुरू किया कि हाँ हाँ आप कैसा लग रहा है पाकिस्तान में फिल्म बैन हो गई तुम्हारी अब प्लैकार्ड right. लेके खड़े नहीं हो ऑल दैट काइंड ऑफ रबिश सो इट्स टायरिंग यू नो इवन दो वी ट्राई टू बी पेशेंट कि फ्रस्ट्रेट हो जाते हो ना आप नॉनसेंस लॉजिक पढ़ पढ़ के सो आई थिंक उस चक्कर में ना मैंने थोड़े एक्साइटमेंट में बोल दिया कि यार मैं थोड़े मुझे क्यों पूछ रहे हो मैं थोड़ी ना पाकिस्तान गवर्नमेंट की यू नो वो हूँ एंड आई थिंक दैट इन इंडिया कुछ लोगों को ना सारी उनके जिंदगी की खुशी और सारा सेल्फ वर्थ जो है वो पाकिस्तान के प्रॉब्लम से ही आता है पाकिस्तान के प्रॉब्लम से आता है कि पाकिस्तान में प्रॉब्लम हो गया तो ये हमारी दिवाली हो गई आई मीन सो स्टूपिड सो आई वाज एक्चुअली एड्रेसिंग देम कि यार इट इज यू नो वो तो उनके तो इतने प्रॉब्लम्स हैं तुम अपना तो कुछ यू नो कांट यू फाइंड समथिंग मोर पॉजिटिव टू फोकस ऑन ऑफ कोर्स इट केम आउट इन अ वे दैट बट इट्स फाइन Okay, and maybe vocabulary part was something that maybe you went slightly overboard. But I, लेकिन वहाँ पर आप अंग्रेजी की बात कर रही थी और उनकी उर्दू को आप definitely अभी भी आप appreciate करती होंगी. अरे मैं उनकी अंग्रेजी को भी appreciate करती हूँ. बहुत बहुत से हैं जो कि who speak I think wonderful English as well. Maybe I think that you went slightly overboard. No, that was क्योंकि गालियों के context में मैं कह रही थी कि film को vulgarity के नाम पे ban किया गया है. तो मैं बस ये कह रही थी कि मुझे नहीं लगता कि किसी भी पाकिस्तानी को भाषा से problem होनी चाहिए. नहीं नहीं. क्योंकि उनकी भाषा बहुत robust है. कॉन्टेक्स्ट में क्या आप चीजें आई थिंक दे टेंड टू बी पिक्ड आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट एंड वो तो आई थिंक फनी है दैट वो एक पंचिंग बैग आप बना लेते हैं जैसे कि पाकिस्तान को बना ले जाता है नो वन हैज एनी इश्यूज विद विद चाइना सिटिंग इन डोकलाम एंड यू हैव एवरीथिंग हंकी डोरी सो विच इज डेफिनेटली लाइक फनी दैट कन्वीनियंटली हाउ यू पिक योर एनिमीज बिकॉज इट सूट्स इन अ वे एज वेल Hi, this is Swara Bhaskar and you're watching me on Bollywood Hungama.